दोस्तों आपका स्वागत है मेरे चैनल रैम्बो रॉकी टेक में। यह रिकनेक्ट का होम थिएटर है 2.1। इसमें एक स्पीकर कभी चलता है कभी नहीं चलता है और दूसरा स्पीकर बिल्कुल ही बंद है, वो नहीं चलता है। तो आइए इसको रिपेयर करते हैं। इसके लिए दोस्तों हम इसके स्पीकर को चेक करेंगे लगाकर। इसमें मैंने आवाज़ थोड़ा म्यूट कर रखी है, परंतु इसमें समस्या ये है, ये स्पीकर रेड वाला कभी चलता है कभी नहीं चलता है। तो इसमें कार्बन आ चुका है, तो हम इसको पेट्रोल की सहायता से साफ़ कर लेंगे, जिससे परमानेंट बजने लगेगा। इस तरीके से डालकर इसको घुमाना है पेट्रोल लगाने के बाद पिन के अंदर, तो इससे हमारा पेट्रोल साफ़ हो जाएगा और ये सही से बजने लगेगा। इसके बाद दोस्तों हम इसके इस स्पीकर को खोलेंगे, दूसरे वाले को जो बिल्कुल डेड है। इसको खोलने के बाद हम इसको रिपेयर करेंगे। ये मैंने पहले से खोल रखा था, इसकी जाली को हटा रखा था। आप किसी निकुली चीज़ से इसकी जाली हटा सकते हैं। तो इसके बाद इसके चारों नटों को खोलेंगे। चारों नटों को खोलने के बाद हम इसकी वायरिंग चेंज करेंगे जो ख़राब हो चुकी है। इसकी वायर दोस्तों टाइम के हिसाब से कार्बन खा जाती है अंदर से, जिससे ये अंदर से डैमेज हो जाती है। इसके लिए हम इस पूरी तार को चेंज करेंगे और इसके साथ इसकी आरसी पिन होती है जो आगे वाइट कलर की दिख रही है, इस तरीके की पिन को लगाएंगे। इस खेदने से पुरानी वायर को निकालेंगे। इसके बाद इस सुराग में इस वाली तार को डालकर खींच लेना है। कुछ इस तरीके से तार बाहर दिखने लगे तो इसको पकड़कर खींच लेना है। दोस्तों मैं एक हाथ से काम कर रहा हूँ, क्योंकि मैं एक हाथ में मोबाइल को लिया हुआ है, तो थोड़ा मुझे वीडियो बनाने में समस्या हो रही है। तो दोस्तों फिर इस तरीके से यहाँ पर सोल्डिंग मार लेंगे आयरन की सहायता से। आयरन की सहायता से सोल्डिंग मारने के बाद दोस्तों हम इसको स्पीकर को जैसे खोला था उसी तरह से कस लेंगे। कुछ इस तरह से सोल्डिंग मार लेंगे दोस्तों। इसके बाद जैसे इसको खोला उस तरह से कसकर इसको हम बजा कर देखेंगे। इसके बाद दोस्तों इस पिन को इस तरीके से इसमें डालकर पहले सफ़ेद कवर को अंदर डाल लेना है तार के। उसके बाद इसमें सोल्डिंग मारनी है। इसमें जिसमें नट लगा हुआ है वह प्लस पॉइंट है, और जिसमें तार को खींच दिया है दबाकर वो नेगेटिव पॉइंट है। एक नेगेटिव और एक पॉजिटिव पॉइंट पे आप तार को जोड़ लेंगे। दोस्तों इसमें आप नेगेटिव पॉइंट ना भी जोड़ें जब भी हमारा स्पीकर चलने लगेगा। इसमें आप कोई से भी तार को पिन में किसी भी तरफ जोड़ सकते हैं। उसके बाद दोस्तों हम इसको चलाकर चेक करेंगे और हमारी समस्या का समाधान हो जाएगा।